हेलो अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोबारा से वेलकम है मेरे अली टॉक एंड टेक के चैनल में। तो ये एक इमरजेंसी अलर्ट है जो सबके मोबाइल में 1 से 3 बजे के बीच में आ रही है। ये सिविल डिफेंस की तरफ से है। जो हमारे पास कुछ टाइम पहले मैसेज भी आया था कि रियाज तबूक जिद्दा में जो भी मोबाइल्स हैं या स्मार्टफोन्स हैं उनके पास ये इमरजेंसी रेड लाइन अलर्ट टेस्टिंग है। ये एक टेस्टिंग की तरफ से है। तो पहले ये समझते हैं कि ये आ क्यों रही है, क्योंकि लोग बहुत से परेशान हैं। कुछ लोग बोल रहे हैं यहाँ पर वीपीएन यूज कर रहे हैं जो फ्री वाला, उसकी वजह से आ रही है। कुछ लोग कोई और बोल रहे हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में समझा देता हूँ कि ये आखिर आ क्यों रही है। असल में ये सिविल डिफेंस वालों की तरफ से, जो सऊदी अरब की सिविल डिफेंस है उसकी तरफ से इमरजेंसी अलर्ट है। मतलब कि कोई भी हंगामी हालत जैसे कि रेन, फ्लड या आप समझ लो कि वार वगैरह या जिलजिले, अल्लाह खैर करे, मतलब कि ऐसा कोई भी जो भी इमरजेंसी अलर्ट होता है ना, उस टाइम आपका जो मोबाइल है या स्मार्टफोन है ना, उस पे ये इमरजेंसी अलर्ट चालू हो जाएगा। इस दफा तो उन्होंने एक टेस्टिंग की है, रेड लाइन टेस्टिंग हुई है। जिस इलाके में रहने वहां पर रेन का, फ्लड का या वार का कुछ भी ऐसा मसला होता है ना, उसकी वो इमरजेंसी अलर्ट आपके मोबाइल में आ जाएगा। वो पहले तो मैसेज आते थे कि भाई रेन का मैसेज आता था या किसी अर्थक्वेक का मैसेज आ जाता था। अभी इन्होंने ये सिस्टम निकाला है कि आपका जो भी मोबाइल है ना वो इमरजेंसी अलर्ट में चला जाएगा। आपको पता चल जाएगा आपका मोबाइल साइलेंट है, कुछ भी है, वो अलार्म बजना शुरू हो जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ इसी की वजह से है। उम्मीद है आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी और घबराने की जरूरत नहीं है। आपकी ये चाबी की वजह से या वीपीएन की वजह से ये नहीं हो रहा। ये एक इमरजेंसी अलर्ट था, मोबाइल टेस्टिंग का था, तो वो सिविल डिफेंस की तरफ से आपका मोबाइल टेस्ट हो गया। अगली बार जो भी ऐसा हंगामी हालत होगी तो आपका मोबाइल इमरजेंसी अलर्ट में चला जाएगा। ठीक है। अगर हमारी ये वीडियो आपके काम आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि और भी हमारी बहुत सी काम की वीडियो इसमें डाली हुई है और भी डालते रहेंगे। शुक्रिया, अपना ख्याल रखना।